एक घने जंगल में एक छोटा बंदर और एक बड़ा हाथी रहते थे। एक दिन बंदर पेड़ से गिर गया तो हाथी ने अपनी सूंड से उसे उठा लिया और बचा लिया। तभी से दोनों अच्छे दोस्त बन गए। बंदर हाथी की पीठ पर बैठकर जंगल घूमता लाता। एक दिन शिकारी जंगल में आए और जाल बिछा दिया। बंदर ने चालाकी से जाल काट दिया और हाथी ने अपनी ताकत से शिकारियों को भगा दिया। इस तरह दोनों की दोस्ती और मजबूत हो गई।